Dr. P.N. Rai, Senior Consultant, practicing in Faridabad, Haryana. I am working in many hospitals like Sports Hospital, Faridabad, Metro Hospital, Faridabad, Asian Hospital, Faridabad. Just now left Accord Hospital, Faridabad. I am practicing here at this place for more than 25 years and also working other nursing homes too and looking after many kind of patients in my clinic. But today I am going to discuss cough and wheezing in children. What are the causes and how to manage this case? Okay. Should I speak in English, in Hindi or English? हिंदी सर, हिंदी। हिंदी, ओके। अपने क्लिनिक में हर तरह के पेशेंट आते हैं जिसमें कि चेस्ट के प्रॉब्लम के लिए जो बच्चे आते हैं, जैसे कि इनको खांसी और वीजिंग की प्रॉब्लम है, कफ और वीजिंग के, उनके विषय में हम आपको कुछ बताने की कोशिश कर रहे हैं। कफ कफ एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है कि सांस के नली में अगर कुछ फंस चला जाए या उसमें सूजन आ जाती है तो उसके लिए बॉडी जो है रिफ्लेक्सली उसको बाहर निकालने की कोशिश करती है। उस रिफ्लेक्स को हम कफ रिफ्लेक्स कहते हैं। खास तरह की आवाज आती है जो सांस की नली से बाहर निकालने के लिए होती है, चाहे वो म्यूकस हो सकती है या कोई चीज फंसा हुआ हो सकती है, ऐसा कोई भी चीज हो सकता है। बहुत सारे चिल्ड्रेन में खांसी और वीजिंग, कफिंग और वीजिंग जो है कई बार सीरियस प्रॉब्लम के लिए जाना जाता है, तो उसके लिए डॉक्टर के पास मिलना चाहिए कि आखिर किस तरह की प्रॉब्लम है, माइल्ड है कि मॉडरेट है कि सीरियस है। इस प्रॉब्लम को समझने के लिए धीरे धीरे हम लोग आगे बढ़ते हैं। खांसी जो है बिल्कुल नॉर्मल चीज है, हेल्दी आदमी भी हो सकता है एंड वेरी इंपॉर्टेंट प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है, जैसे कि मैंने आपको बता दिया है। व्हीजिंग क्या है? व्हीजिंग एक हाई पिच साउंड है, होर्स व्हिस्टलिंग की तरह होती है, कभी कभी रैटलिंग भी होती है। जब बच्चे सांस बाहर निकालते हैं उस समय अक्सर सुनाई देती है जो है। अगर आपका एयरवे हम कहते हैं, जब हम सांस की नली फेफड़े के अंदर जाते हैं तो छोटी छोटी नलिकाएं बने, ट्यूब्स बने हुए हैं, पहले मेजर, फिर उससे पतला, फिर उससे पतला, अंत में बहुत छोटे, तब उसका घर निकल के आता है जिसको हम एल्वियोलाई कहते हैं। अगर वो पार्शियली ब्लॉक हो जाए, ये जो ट्यूब्स हैं एयरवे जिनको हम बोलते हैं अपने मेडिकल भाषा में, अगर वो किसी कारण से पार्शियली ब्लॉक हो जाए, पूरी ब्लॉक हो जाए, तब इस तरह की प्रॉब्लम आ जाती है। अगर किसी बच्चे को सांस में बहुत ज्यादा दिक्कत हो रही है तो अंडरलाइन कंडीशन को समझने के लिए आपको डॉक्टर के पास तुरंत जाना ही चाहिए जो है। ये हो सकता है कि किसी टेम्पोररी प्रॉब्लम भी हो सकती है, परमानेंट प्रॉब्लम हो सकती है, या रिकरेंट प्रॉब्लम भी हो सकती है। जैसे टेम्पोररी कैसे हो सकती है? इससे कि आपको एलर्जी हो डस्ट से, या किसी कोई कोल्ड हो गया हो, सिंपली कोल्ड, ठंडा पानी पीने से, आइसक्रीम खाने से, उसमें भी हो सकती है। कभी कभी डॉक्टर जो है इसको जो है, जब क्लिनिक में आप जाइएगा तो स्टेथोस्कोप जैसे मैंने लगा रखी है, इसी से पता कर लेते हैं कि प्रॉब्लम क्या है। बट कब जाना चाहिए डॉक्टर को, जैसा इमीडिएटली हम आगे आके डिस्कस करेंगे। बच्चों में क्या होता है कि सांस लेने में दिक्कत होती है, कभी कभी रेस्पिरेटरी अटैक पड़ जाता है, एक्सट्रीम केसेज में ब्रीदिंग रुक भी सकती है। तो इसमें क्या करना चाहिए? अगर ब्लीडिंग इंप्रूव नहीं कर रही है, सुधर नहीं रहा है और आपके सिम्टम और पहले से खराब होते जा रहे हैं, तो डॉक्टर के पास जाना चाहिए। नियरेस्ट हॉस्पिटल में, नियरेस्ट अपने पर्सनल डॉक्टर के पास जाना चाहिए। अगर आपका बच्चा जो है अचानक से जो है खांसी करना शुरू कर दे, पहले से बिल्कुल अच्छा था, नॉर्मल था, तो क्या समझना चाहिए कि चोकिंग की प्रॉब्लम हो सकती है, जो कि एक इमरजेंसी। अब हम डिस्कस करेंगे कि आखिर कारण क्या हो सकते हैं, कॉमन कॉजेज क्या हो सकते हैं जो कि ये कफिंग और वेजिंग को प्रोड्यूस कर। मोस्ट कॉमन जो प्रैक्टिस में दिख जाता है वो है वायरल इन्फेक्शन या कोल्ड के कारण हो सकता है जो है। अब इसमें बच्चा कैसे आएगा? तो नाक से पानी बहता हुआ है, रनिंग जिसको हम बोलते हैं, हो सकता है हल्का हल्का बुखार, लो ग्रेड फीवर, 99 99 तक बुखार हो सकता है। या मदर बताएगी कि बच्चा मेरा पहले से थोड़ा सा अनवेल है, एक्टिव नहीं है। दूसरा कारण एक अस्थमा बोलते हैं, जिसको हम जो दमा हिंदी में बोलते हैं, वो अक्सर देखा जाता है। बच्चों में जो है कफिंग जो है रात में अगर बढ़ जाए या थोड़ी सी एक्टिविटी के बाद भी बढ़ जाए, तो हमें सोचना चाहिए कि अस्थमा की पॉसिबिलिटी हो सकती है। इसमें व्हीजिंग, सांस का फूलना, छाती में टाइटनेस का होना, ये जो टिपिकल साइंस है अक्सर डॉक्टर आपको बताएगा और आप बच्चे को महसूस भी होगा। आप भी, मदर और फादर भी एक्सपीरियंस कर सकते हैं देख के बच्चे के ऊपर जो है। ये कंडीशन तो ब्रोंकोलाइटिस, जैसे ये छोटी छोटी नलिकाएं जो अंत में एकदम बहुत पतली हो जाती हैं, उनको ब्रोंक्यूल्स कहते हैं। इन बच्चों में, खासकर इन्फेंट्स में, जिसको लेस देन 1 ईयर या 2 ईयर से जो नीचे हैं, उनमें जो प्रॉब्लम होती है उसमें सूजन आ जाती है वायरल इन्फेक्शन के चलते, वो कफिंग और वीजिंग कराते हैं। इसको हम लोग ब्रोंकोलाइटिस करते हैं। कभी कभी एलर्जी हो गया, हे फीवर हो गया, या डस्ट माइट के कारण, या अगर कोई घर में पालतू है, कुत्ते हैं, बिल्ली है, उनके डेंडर के कारण, या कभी कभी मोल्ड के कारण भी ये प्रॉब्लम आ सकती है स्नीजिंग की या कॉन्स्टेंटली रनिंग नोज की। एक होता है क्रूप, जो वायरल इन्फेक्शन के चलते होता है। ये अपर एयर में हम बोलते हैं जो नोज हो गया, फेरिंग्स हो गया, लैरिंग्स हो गया, इनको, या ट्रेकिया भी, इनको हम अपर एयरवेज बोलते हैं। इसमें एक खास तरह की बार्किंग कफ होती है और वॉइस जो है होर्स हो जाता है।
चेंज हो जाता है, चेंज ऑफ वॉइस हो जाती है, जो कि रात में बढ़ जाता है। इसको हम क्रूप बोलते हैं। कुछ ऐसे इन्वायरमेंटल फैक्टर्स होते हैं जो कि जैसे कि ये स्मोकिंग, अगर आपका बच्चा, आपके घर में कोई स्मोकर है और वो पैसिव स्मोकिंग कर रहा है, तो बच्चे को, आपको खांसी की प्रॉब्लम या इस तरह की प्रॉब्लम आपको बढ़ सकती है। ये जो एग्रवेटर का काम कर सकते हैं, इरिटेंट का काम है, चोकिंग एक प्रॉब्लम होती है, उसे जरूर सावधानी बरतनी चाहिए। अगर अचानक से खांसी आई, जैसे मैंने पहले भी कहा था, बच्चा बिल्कुल नॉर्मल, खांसी आ गई, हो सकता है कि वो चोक कर गया, हो सकता है कोई खाने की चीज उसके सांस की नली में चल गई हो सकता है बच्चा जो है कोई अनडाइजेस्टेड पार्टिकल जो उधर निकल गया हो, या कोई मिट्टी उठा के खा लिया हो, कोई कंकड़ चला गया हो, सिक्के भी कभी कभी खा जाते हैं बच्चे जो है, तो उस समय में चोकिंग हो जाती है, हमेशा डॉक्टर के पास जाना चाहिए। कुछ अनकॉमन कॉजेज हैं, जैसे हुपिंग कफ, एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण हो जाती है। उसका अगर आपने वैक्सीन लगाई है तब तो कोई बात नहीं है, अगर नहीं लगाई है तो डॉक्टर के पास जरूर जाना चाहिए, देखना चाहिए क्या कारण है। निमोनिया कई बार है बच्चों में, इन्फेक्शन, चूंकि इम्यूनिटी कम होती है, इन्फेक्शन बार बार पकड़ लेते हैं। अब ये डॉक्टर बताएगा कि निमोनिया है कि नहीं, इसलिए उसके पास जाना चाहिए। इसमें कैसे आप समझेंगे, अगर बहुत हाई ग्रेड फीवर है, 101 102 से ऊपर जा रहा है, सांस तेज चल रही है, मान लीजिए 50 60 की सांस की रेट हो गई, रेस्पिरेटरी रेट जिसको बोलते हैं, खांसी करते समय आवाज आ रही है, तो डॉक्टर के पास जाना चाहिए। हो सकता है कि उसमें निमोनिया की प्रॉब्लम हो, डॉक्टर आपको देख के बताएगा, उसका इलाज भी बताएगा। कई बार रेस्पिरेशन निमोनाइटिस जिसको हम बोलते हैं, कुछ पीते में पानी कई बार चला जाता है, उसमें क्रॉनिक डिफिकल्टी स्टोलिंग है, मसल का वीकनेस है, तो उसमें एक्सपिरेट कर जाता है, तो उसका भी ध्यान रखना चाहिए। गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स होती है, जब कई बार हम खाना खाते हैं और एसोफेगस की मसल में अगर कोई प्रॉब्लम है, लैरिंजियल मसल प्रॉब्लम है, तो ऊपर की तरफ आ जाता है खाना, स्टमक से निकल के एसोफेगस के तो गले में आता है, उससे भी खांसी आ जाती है, क्योंकि स्टमक में एसिड कम्प्लेक्स होते हैं, तो वो प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, खांसी क्रिएट कर सकता है। फॉरेन एब्जेक्ट, जैसे मैंने पहले ही बताया कि फॉरेन एब्जेक्ट लंग्स में चले जाते हैं, वो सडन कफ और व्हीजिंग प्रोड्यूस कर सकते हैं। कारण कुछ भी हो, सिम्टम अगर पता चलता है, चाहे एलर्जी से हो रही हो, चाहे डॉक्टर के पास जरूर जाए, मिले, आपको तुरंत डॉक्टर के पास कब जाना चाहिए। अगर बच्चा जो है डिफिकल्टी है, उसको ब्रीदिंग प्रॉब्लम, तो डॉक्टर के पास जाएं अपने जो है। अगर अचानक से सांस तेज चलने लगे, तब डॉक्टर के पास जरूर जाना चाहिए। अगर सांस लेते समय नॉइजी हो, अचानक से आवाज आ रही हो, तभी आपको जाना चाहिए, क्योंकि वो ऑब्स्ट्रक्शन को बता रहा है। अचानक से सांस जो है, अगर चमड़ी जो है ब्लू होने लगे, होंठ ब्लू होने लगे, तो आपको जरूर डॉक्टर के पास जाना चाहिए। अगर बच्चा बहुत रिस्टलेस लगे, टायर्ड लगे, मूवमेंट कम कर दिया, तभी डॉक्टर के पास जाना। क्या प्रॉब्लम है, कोई सांस की तो नहीं है, बुखार हो गया बहुत हाई, तभी जाना चाहिए। बच्चा आपका रिफ्यूजल टू फीड्स करे, खाना, दूध नहीं पी रहा है, खाना नहीं खा रहा है, तभी आप डॉक्टर के पास जाएं जो है। क्योंकि हो सकता है कि डिहाइड्रेशन, अगर बच्चा पानी नहीं पिएगा, दूध नहीं पिएगा, तो डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम हो सकती है, उसको आपको आगे देखना चाहिए। अगर सडनली खांसी शुरू हो जाती है, तो मैंने पहले भी कहा है, चोकिंग के चक्कर में जरूर डॉक्टर से मिल जाना चाहिए। इमरजेंसी में व्हीजिंग ट्रिगर्स क्या होते हैं, अगर बच्चा अचानक से व्हीजिंग शुरू कर देता है, जैसे कि एक मान लो किसी ने मधुमक्खी ने काट खाई है, उसमें भी हो सकता है, कोई मेडिसिन से उसको रिएक्शन हो गया, उससे हो सकता है, कोई ऐसा फूड है जिससे उसको एलर्जी, आपको पहले से पता नहीं है, कुछ भी हो गया इन कारणों से, सीवियर एलर्जिक रिएक्शन जिसको बोलते हैं, तो उसमें लैरिंजियल एडिमा हो सकती है। आपको जाकर डॉक्टर से मीट मिलना चाहिए, देखना चाहिए कि कफ व्हीजिंग क्यों हो रही है, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम क्यों हो रहा है, डॉक्टर अवश्य इसका निदान बता देगा आपको जो है। अगर आप सोच रहे हैं कि आपका चाइल्ड के नाक में कुछ घुस गया है, तो उसे भी सांस की दिक्कत हो सकती है, उससे भी आवाज आ सकती है, ब्रीदिंग डिफिकल्टी हो सकती है, डिस्चार्ज हो सकता है, तो इमीडिएट डॉक्टर के पास जाना चाहिए। अगर रनिंग नोज है या ब्लॉक नोज है किसी एक साइड का, और विस्लिंग साउंड साउंड आ रही है, ब्रीदिंग में डिफिकल्टी हो रही है, नाक से कर रहा है, या नाक से कहीं खून निकल रहा है, या नाक के आसपास दर्द बता रहा है, या कंप्लेन कर रहा है स्मेल का, हो सकता है कि उसका जो है स्मेल अच्छा नहीं महसूस कर रहा है, तो आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए। आखिर व्हाट इज द चेंज, गो टू अ डॉक्टर, आपको जरूर जाना चाहिए। डायग्नोसिस कैसे करते हैं, अगर रिकरेंट विजिंग हो रही है, बार बार हो रही है, बार बार ठीक हो फिर आ जा रहा है, या परसिस्टेंट है, जा ही नहीं रहा है, तब आपको डॉक्टर जो कुछ ऐसे टेस्ट बताएंगे जो आपको जरूर कराना चाहिए। तब ये सोचना चाहिए सिंपल कोल्ड नहीं है, जो सीजनल नहीं है, कुछ और चीज है जो कि परमानेंट बन रहा है, तो उस कंडीशन में अपने डॉक्टर से बात करना चाहिए। डॉक्टर उसकी डायग्नोसिस करके विजिंग का कारण बता देगा, वो प्रॉपर हिस्ट्री देगा, केयरफुल एग्जामिनेशन होगा, कुछ टेस्ट भी करेंगे, जैसे कि हिस्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए डॉक्टर को पूरी अच्छी तरह से सब कुछ बताना चाहिए, ताकि वो हिस्ट्री से ही 50% डन हो जाता है। जैसे कि एक्सरे कराएंगे, एक्सरे में देखने कोई निमोनिया तो नहीं है, कुछ फॉरेन बॉडी तो नहीं फंसा हुआ है, या कहीं फ्लूइड तो नहीं है, क्या है आखिर में, वो एक्सरे से बहुत कुछ हेल्प मिल जाती है। नॉट द ओनली, कई बार सीटी स्कैन की भी जरूरत पड़ती है, एक्सरे सफिशिएंट नहीं है, तो आजकल तो सीटी स्कैन है, उसे हम आगे पता कर लेते हैं। बच्चों की एलर्जी है तो उसके लिए ब्लड टेस्ट भी कराना चाहिए, इसमें फिलिया अगर है
तो इसके काउंट करा के देखना चाहिए। कई बार हम एलर्जी के लिए टोटल आईजी ही कराते हैं। आईजी एक जो एंटी इम्यूनोग्लोबिन है जो बताती है कि आपको एलर्जी है तो कितनी है। हम कई बार स्किन टेस्ट भी करके देखते हैं आखिर एलर्जी क्या है, तो आप स्किन एलर्जी टेस्ट वाले सेंटर पर जाके अपनी एलर्जी पता करनी चाहिए जो है। अगर इनिशियल ट्रीटमेंट से बच्चा की सुधार नहीं हो रही है तब आप जो है रेफर कीजिए किसी सुपर स्पेशलिस्ट के पास, या ताकि हम और अंदर का टेस्ट पता करके देख सकते हैं कि क्या क्या हो सकता है। कई बार जीआईटी सुई होती है तो जीआईटी के लिए आप किसी गैस्ट्रोन्टोलॉजिस्ट, पीडियाट्रिक गैस्ट्रोलॉजिस्ट है उनको भी दिखा सकते हैं, गैस्ट्रो के किसी एक्सपर्ट को आप कंसल्ट कर सकते हैं। कई बार स्वेलिंग टेस्ट भी हेल्पफुल होता है, तो उसके लिए जो है क्योंकि फूड और लिक्विड लेते समय लंग्स में चला जाता है, तो उनके लिए मसल और नर्व के लिए भी आप किसी न्यूरो को दिखा सकते हैं अगर रेफर कर सकते हैं। कई बार स्ट्रक्चरल रीजन होती है जैसे कि मलेशिया, माइलो मलेशिया बोलते हैं, उनसे भी वीजिंग आती है बच्चों में। कई बार बच्चों में कंजेनिटल हार्ट प्रॉब्लम्स होती है, उसके लिए भी आपको एक्सपर्ट से कमेंट लेना चाहिए, इकोकार्डियोग्राफी वगैरह करा के दिखाना चाहिए जो है। कई बार जो है आपको चेस्ट स्पेशलिस्ट के पास भेजेंगे तो ब्रोंकोस्कोपी करने के सुझाव देंगे। एक ट्यूब होती है फ्लेक्सिबल लाल के अंदर में देख लेते हैं कैमरे के थ्रू कि क्या प्रॉब्लम है, उसमें दिख जाती है जाके। अगर रीडिंग टेस्ट बहुत अच्छे हैं पता कर लेते हैं। इन्फेंट्स में तो हम पीएफटी करने में थोड़ा मुश्किल होती है, लेकिन उसमें भी अगर जरूरत पड़ती है, अगर बच्चा थोड़ा बचा है तो लंग वॉल्यूम देख के पता चलता है। बच्चा अगर ओल्डर है तो स्टैंडर्ड स्पायरोमेट्री में ही पता कर जाएगा कि क्या है, उसको ऑब्स्ट्रक्शन है कि नहीं है, अगर है तो क्या है कि रिवर्सिबल है कि नहीं है, समय की कोई परमानेंट ऑब्स्ट्रक्शन जो है। कई बार ब्रोंकोडायलेटर देख के भी स्पायरोमेट्री होती है तो भी करके देखना चाहिए, सो दैट हम पार्टिकुलर डायग्नोसिस पता करने से जो है प्रॉपर डायग्नोसिस प्रॉपर ट्रीटमेंट हो जाती है। अब ये पता करने की क्या है अस्थमा, ये जो कफ और विजिंग लेके बच्चे आते हैं, बड़े लोग भी आते हैं, तो क्या अस्थमा ही है कि नहीं। तो यंग चिल्ड्रन में तो कफ विज बहुत कॉमन है, कोल्ड और चेस्ट इन्फेक्शन तो हो ही जाती है। और बहुत सारे केसेस में हो सकता है कि इसका मतलब ये नहीं कि उनको अस्थमा ही हो, सिंपल आता है जाता है, कोल्ड के कारण होती है ना। कोल्ड में भी थोड़ी स्वेलिंग हो जाएगी तो सांस वैसी चलेगी, बुखार में भी हल्की स्वेलिंग हो जाएगी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में तो फिर वैसी ही होगी। तो डायग्नोज करने के लिए जो है आपको एक्सपर्ट पास लेना चाहिए कि क्या कैसे डायग्नोज करा जाए। 12 महीने तक तो ऐसा कुछ होता नहीं, हम ये नहीं कर सकते कंफर्मिटी की अस्थमा ही है, लेकिन बार बार अगर अपने फिजिशियन के पास जाते हैं तो वो बता सकता है कि आपका बच्चे को एलर्जी के कारण हो सकते हैं, आगे चल के एक्सटेंसिव अस्थमा हो सकता है जो है, या किसी डस्ट एलर्जी के चलते या हो सकता है। कभी कभी डॉक्टर 12 महीने के पहले भी इन्फेंट को भी कई बार ब्रोंकोडायलेटर नाम की मेडिसिन देते हैं ताकि जो नैरोइंग होती है, स्वेलिंग होती है, वो कम हो जाती है, सिग्निफिकेंटली बेटर हो जाता है। बट ये डॉक्टर आपका डिटरमिन कर सकता है कि आपको अस्थमा है कि नहीं। अगर उसके लिए एक दो पॉइंट्स बताएगा, जैसे कि मैं बताता हूँ, अगर खांसी या कफिंग जो है रात में बढ़ जाए या बच्चा सो के उठे तो शुरू हो जाए, खांसी उसकी शुरू हो जाए, विजिंग शुरू हो जाए, तो ये एक पॉइंटर बताता है कि अस्थमा की पॉसिबिलिटी है। अगर खांसी और विजिंग जो है जा ही नहीं रही है, बार बार रिपीट होती है, तो ये भी एक पहचान है कि हो सकता है कि इसको अस्थमा की पॉसिबिलिटी है। अगर कोई कोल्ड सिम्टम नहीं है फिर भी नाक बह रही है तो ये भी एक क्लू है कि अस्थमा की पॉसिबिलिटी बढ़ रही है। अगर ड्राई कफ परमानेंट है या रिकरेंट है, ये भी एक पॉसिबिलिटी है कि ये अस्थमा के रूप में जा रहा है। अगर दौड़ने के बाद, खेलने कूदने के बाद भी अगर खांसी बढ़ जाती है, कुछ खाने के तुरंत बाद सांस फूलने लगती है, कफिंग हो जाती है, स्निंग हो जाती है, इट इज वन ऑफ द पॉसिबिलिटी कि आपको अस्थमा है। सांस फूलने की, चेस्ट में अगर फीलिंग टाइटनेस की फीलिंग हो रही है, या अगर पेट के ऊपर इस समय दर्द भी होगा, टमी जिसको आप बोलते हैं, तो भी आपकी पॉसिबिलिटी है कि वो अस्थमा का इंडिकेटर है। अगर कुछ ऐसा ऐसी सिचुएशन में रह रहे हैं, ऐसे लोकेलिटी में जहाँ पॉलन ग्रेन्स बहुत है, डस्ट माइट बहुत है, या आपके घर में कोई पेट है या पोल्यूटेड एरिया है, तो उस एरिया में हो सकता है कि ये ट्रिगर जो है अस्थमा को बढ़ावा देते हैं। डॉक्टर समझना चाहिए। अगर इसको इलाज कैसे करें, हाउ टू ट्रीट दिस, तो माइल्ड केसेस के लिए तो होम केयर ही बहुत है। आपको अगर बच्चा बहुत परेशान है तो उसको कंफर्ट, मम्मी की गोद में उसको कंफर्ट कराइए, उसको सांत्वना दीजिए। थोड़ा थोड़ी देर पे हो सकता है डिहाइड्रेशन ना हो जाए, थोड़ा थोड़ा स्मॉल ड्रिंक्स उसको ऑफर कीजिए स्मॉलर अमाउंट में, और हाइड्रेटेड रखिए। म्यूकस होगा तो उससे हेल्प मिलेगी। वार्म लिक्विड्स देने से जो है उसको सूदिंग, गले में सूदिंग इफेक्ट होता है, इसलिए वार्म लिक्विड देने की कोशिश करना चाहिए। स्मोकिंग स्मोकिंग से दूर रखना है। अगर घर में कोई चूल्हा स्मोकर है, इस तरह की कोई बात है तो उसको नहीं देनी चाहिए। घर में कोई स्मोकर है तो उससे दूर स्मोकिंग करें, क्योंकि पैसिव स्मोकिंग सबसे बड़ा कारण आजकल दिखा जा रहा है, क्योंकि वो इरिटेट करता है, ये क्रॉनिक प्रॉब्लम को प्रोड्यूस कर रहा है। अननेसेसरी मेडिकेशन नहीं दिया। अगर वायरल है तो डॉक्टर आपका तो 3 to 5 डेज तो कोई भी एंटीबायोटिक नहीं देता, आप जब भी कोई एक्सपर्ट की वजह तो नहीं देता, 3 to 5 डेज करना चाहिए। वायरल कोल्ड से होगा तो सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट ब्रोंकोडायलेटर देने से बहुत कुछ ठीक हो जाती है।
खासकर ब्रोंकोलाइटिस है तो उसमें तो एंटीबायोटिक की कोई, वो मोस्टली जो वायरल ही होते हैं जो है। और अगर डॉक्टर केमिस्ट के पास जाके कभी दवा लेनी चाहिए, कुछ वो हमेशा स्टेरॉइड आपको दे देंगे, कुछ ऐसी मेडिसिन देंगे, आपकी प्रॉब्लम उस समय कम हो जाएगी, बाद में डॉक्टर के लिए प्रॉब्लम हो जाती है, वो बढ़ जाती है प्रॉब्लम। और बच्चों को तो कभी भी ओवर द काउंटर मेडिकेशन नहीं करना चाहिए, हमेशा एक स्पेशल डॉक्टर जो आपके आसपास हो उनको दिखाना चाहिए, क्योंकि ये दवाइयाँ हार्म कर ज्यादा करेंगी, फायदे कम करेंगे। कई बार ये सीरियस प्रॉब्लम को भी इनवाइट करती है। सोर थ्रोट है तो आप घर में पैरासीटामोल ले सकते हैं, दे सकते हैं, पैरासीटामोल की सिरप आते ही है। जैसे जैसे प्रॉपर डोज आपका डॉक्टर से बहुत खून पाती वीडियो कॉल की जन से मिली है। देखिए अब हम आगे बढ़ते हैं कि अगर वायरस इंड्यूस्ड वीज है तो कोई स्पेशल ट्रीटमेंट लेनी नहीं है, इनसे मैंने पहले ही बता दिया है। कभी कभी डॉक्टर आपको पेन रिलीवर बता सकता है, जैसे पैरासिटामोल में बता दिया, या ब्रोंकोडायलेटर साल्बुटामोल बता सकता है, उसके जो है नेबुलाइजर की अगर बहुत ज्यादा दे सकते हैं, इनहेलर दे सकते हैं, स्पेसर के साथ में दे सकते हैं आपको जो है। तो जैसी प्रॉब्लम होगी आपको डॉक्टर बताएगा कि इनहेलर देना है ऐसे स्पेसर के साथ कि नेबुलाइजर की जरूरत है। नेबुलाइजर से बच्चों के काफी बहुत जल्दी आराम होता है, इसलिए प्रेफरेबली है कि मोस्ट डॉक्टर जो है जरूर नेबुलाइज करते हैं। एंटीबायोटिक से मैंने बात ये बता दिया कि वायरल है तो जरूरत नहीं है। अगर एंटीबैक्टीरियल है तो डॉक्टर आपको देगा, 5-6 दिन के बाद वो डिसाइड कर लेगा क्या करना है कि नहीं करना है। इसमें पैनिक नहीं होना चाहिए, डॉक्टर की सुननी चाहिए। हाँ अगर वेट कफ है, फीवर है, साइंस ऑफ इन्फेक्शन है वो बताएगा, रेस्पिरेटरी रेट बहुत ज्यादा है तो एंटीबायोटिक्स का रोल जाएगा, वो जरूर देगा डॉक्टर साहब आपको जो है। ब्रोंकोलाइटिस से मैंने पहले बता दिया है कि सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट है, इसमें कुछ खास ट्रीटमेंट नहीं है। अभी जो ट्रीटमेंट बताए ही ट्रीटमेंट भी देंगे, एंटीबायोटिक का कोई रोल नहीं है। सीवियर केसेज में हो सकता है कि आपको जो है इसमें हॉस्पिटलाइजेशन की जरूरत है। मैंने देखा है कि 5-10 बच्चों को 100 में जो है कई बार हॉस्पिटलाइजेशन की नौबत आ ही जाती है, क्योंकि बहुत डिले करके डॉक्टर के पास जाते हैं और ओवर द काउंटर मेडिकेशन ले लेते हैं। कई बार उनको आईवी फ्लूइड्स के लिए, हाइड्रेशन के लिए देने की जरूरत पड़ती है, ऑक्सीजन थेरेपी की जरूरत पड़ जाती है। तो उस कंडीशन में आप अपने नियरेस्ट हॉस्पिटल में जरूर जाना चाहिए, डॉक्टर के पास जाना चाहिए। अस्थमा का मैनेजमेंट जो है सबसे पहले तो प्रिवेंटिव है, एक प्रॉपर ट्रीटमेंट है। सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट है बेसिकली जो है, इसमें कि जो ट्रिगर्स हैं जैसे स्मोक हैं, डस्ट माइट्स हैं, पॉलन ग्रेन्स हैं, इसे अवॉइड कीजिए, मास्क लगाइए। जब से कोरोना आया तब से मास्क की प्रैक्टिस बढ़ी है, उससे बहुत फायदे भी हुए, इंसिडेंट्स भी काफी घटे हैं। उसको जो है एवरीडे यूज में लाइए अगर आपको घर में से प्रॉब्लम हो तो जो है। और अस्थमा का केयर जो है पर्सनलाइज होता है, इसलिए अपने डॉक्टर से मिलकर रहें, बात करें, मेडिसिन जो वो देते हैं उनको आप फॉलो करेंगे। उसमें आप आपको इनहेलेशन के रूप में दे सकते हैं, या अभी मैंने बताया नेबुलाइजर के रूप में सकते, कुछ एंटी एलर्जी, कुछ लिकोट्राइन्स मॉडिफायर भी दे सकते हैं, जैसे माउंटेलिकास्ट जो है वो आजकल हम लोग देते हैं, वो भी देना चाहिए। जो है ब्रोंकोडायलेटर मैंने पहले बता दिया है कि जो है साल्बुटामोल, लिवोसाल्बुटामोल, एट्राबुटालिन जो भी डॉक्टर प्रिस्क्राइब करे आप उनको समय पर लीजिए। जो है प्रिवेंशन के लिए क्या करें हम लोग जो है, आप चाइल्ड को जो है एलर्जन से और इरिटेंट से जो है जो सिम्टम कर रहे हैं उनसे दूरी बनाए रखिए। स्मोकिंग के आसपास उनको उनसे दूर रखिए, जो है टोबैको कोई ले रहा है तो उनसे दूर रखिए, क्योंकि यही सब आगे चल के प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। अपने बच्चे को जो है फिजिकली एक्टिव रहने के लिए आप प्रोत्साहित कीजिए, ताकि रेगुलर एक्सरसाइज करे, ताकि इम्यूनिटी बनी रहे, लंग वॉल्यूम्स नॉर्मल रहे, अस्थमा को वेल कंट्रोल करके रखे, जो है रेगुलर चेकअप करते रहिए हेल्थ केयर एडवाइजर के पास जो है, ताकि हेल्थ का अस्थमा का मैनेजमेंट हो सकता है। अस्थमा का अगर सही ढंग से मैनेज करे तो उसकी स्टडी अच्छी चलेगी, उसका हेल्थ बिल्डअप भी अच्छा होगा, प्रोग्रेस भी अच्छा करेगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर हार्ट बर्न है तो एसिड रिफ्लक्स है तो उसका मैनेजमेंट जो है जो अस्थमा को बढ़ाने में काम करता है, एसिड रिफ्लक्स। तो आप गैस्ट्रोएंटेरोलॉजिस्ट की राय ले सकते हैं, या आपका प्राइमरी फिजिशियन भी इसका ट्रीटमेंट कुछ बताएगा, उसको आप फॉलो कीजिए। जो है वायरल इलनेस को प्रिवेंट करने के लिए जो है हाइजीन बन गया, आप हाथ धो के हैंड वॉशिंग पर जोर दीजिए। हैंड वॉशिंग से आधी बीमारियां भाग जाती हैं, तो सबके लिए है कि हैंड वॉशिंग कीजिए आप जो है। और वैसे लोग जो आपके घर में अगर सिक हैं तो इस तरह के पेशेंट हैं, उनसे उनको दूरी बनाए रखिए। आइसोलेशन भी कुछ दिनों के लिए ठीक रहता है, जो इसलिए आप इसको बताएं। बच्चे को माउथ कवर करने के लिए, नोज के लिए आपको मैंने बता दिया है, मास्क लगाने के लिए जो है, या कुछ और उपाय भी कर सकते हैं आप जो है। अब बच्चे को अगर वैक्सीन नहीं लगी है तो आपको बहुत सी बीमारियों के वैक्सीनेशन है, फ्लू शॉट जरूर लगाइए आप जो है। तो आप उसका ध्यान रखें, जिनकी वैक्सीन अवेलेबल है उनका आप ध्यान रखें। मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो टेकअवे है वो है कि बहुत सारी खांसी जो और वेजिंग की बीमारी में डेंजरस नहीं है, हर बार हॉस्पिटलाइजेशन की जरूरत नहीं है। आप नियरेस्ट फिजिशियन से मिलें, तो आपको उपाय बताएंगे, कुछ प्रिवेंशन के लिए बताएंगे, कुछ ट्रीटमेंट बताएंगे, कुछ आगे के लिए कुछ इनहेलर या दे सकते हैं, नेबुलाइजर क्या कुछ बता सकते हैं, उसके लिए उनसे मिलते रहिए। जो है ये सबसे जरूरी है, डिसिप्लिन लाइफ में जरूरी है, तो डिसिप्लिन को आप फॉलो कीजिए। जो है अगर परसेंटेज
परसिस्टेंट कफ है, वर्सनिंग है, तो मेडिकल एडवाइस तो परमानेंट लेनी पड़ेगी आपको जो है। तो इसका मतलब क्या हुआ, टाइमली मेडिकल इंटरवेंशन में डॉक्टर के पास मिलना, ट्रिगर्स को पहचानना, ये सब बहुत जरूरी है बच्चे के सेफ्टी कंफर्ट के लिए। और जो है लीक वार्म वाटर जो है हमेशा जो है वार्म पानी जो है इस कंडीशन में लेना चाहिए। कोल्ड ड्रिंक्स आइसक्रीम्स को अवॉइड कीजिए, बच्चे को हेल्दी इन्वायरमेंट रखिए। थैंक यू वेरी मच।